إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فضيلة الإمام علماء مشايخ خطباء دعات ائمہ مدرسین اصحاب علم و فضل اور عزت مآب برادران اسلام احباب گرامی حاضرین کرام اور بالخصوص فضیلت مآب برادر معظم حافظ عبد الرحمن صاحب شیخو پوری حافظہ اللہ جو اس عظیم الشان کانفرنس کے منتظم اور مہتمم ہیں اور اس کی روح رواں ہیں اور وہ اپنی محبت اور اپنے تکریمی اور توقیری جذبات اور کلمات کے ساتھ علماء کا تذکرہ کر رہے ہیں لیکن مجھ فقیر اور پرتقصیر کے بارے میں جو ان کے جذبات ہیں میں ان کی قدر کرتا ہوں اور اللہ رب العزت کے حضور یہ دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ یہ ان کا حسن ظن ہے یہ ان کا گمان ہے لیکن من آنم کے من دانم مجھے اپنی کوتاہیوں اور اپنی تقصیروں کا خوب علم ہے اللہم لا تؤاخذنی بما یقولون یا اللہ یہ میرے بھائی میرے بارے میں جو کہتے ہیں تو اس پر میرا مواخذہ نہ فرمانا وجعلنی خیرا مما یظنون اور جو یہ میرے بارے میں گمان کرتے ہیں مجھے اس سے بہتر بننے کی توفیق ارزاں فرمانا واغفر لی ما لا یعلمون اور جو میری ایسی کمزوریاں ہیں جو بے شمار ہیں جن کا میں اعتراف اور اقرار کرتا ہوں یا اللہ تو وہ مجھے معاف فرما دے اور ایک بات میں مزید عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سامنے تعریف اور توصیف جو ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند نہیں فرمائی اس سے منع فرمایا ہے بلکہ اس کی مذمت فرمائی ہے اہل علم موجود ہیں احصوا فی وجوہ المداحین التراب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ الفاظ ہیں اس لیے منہ کے سامنے تعریف نہیں کرنی چاہیے بلکہ یہ انسان کے فتنے میں مبتلا کرنے والی چیز ہوتی ہے اور پھر ایسا ہوتا ہے کہ جس کا نام لیا جائے وہ تو یہ سمجھتا ہے کہ میں کوئی بڑی چیز ہوں اور جس کا نام نہ لیا جائے وہ سمجھتا ہے کہ مجھے نظر انداز کر دیا گیا حالانکہ سچی بات یہ ہے کہ جن کو اللہ رب العزت نے علم کی دولت سے نوازا ہے ان کو اللہ نے بڑا شان و مرتبہ عطا فرمایا ہے اللہ تعالیٰ علم نافع کی دولت سے مالا مال فرمائے اور اس کے ساتھ عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے تو پھر تو بڑا اونچا مقام ہے اور اگر انسان علم نافع سے محروم ہے اور علم نافع وہ ہوتا ہے جس کے ساتھ اللہ کی خشیت پیدا ہوتی ہے اور انسان ربانی علماء کی صف میں شامل ہوتا ہے اللہ تعالیٰ وہ علم نصیب فرمائے تو یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوت العلم درجات جو اللہ نے مقام اور مرتبہ عطا فرمایا ہے وہ کافی ہے اور اس کا اظہار کرنے کی ضرورت نہیں بس اللہ رب العزت سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تمہیں نصیب فرما دے اللہ کی بارگاہ میں انسان کو وصل فلاحی نصیب ہو جائے اور یہ دعوت اہل حدیث کانفرنس ہے اس میں آپ کے سامنے مختلف علماء اہل حدیث کی دعوت کے جو مختلف پہلو ہیں ان کے بارے میں انشاءاللہ العزیز اظہار خیال کر رہے ہیں اور اپنے اپنے انداز میں ہر گلیلا رنگ و بوئے دیگر است ہر پھول کی اپنی خوشبو اپنی مہک اور اس کا اپنا رنگ اور اس کی اپنی کشش ہوتی ہے
आप वो समाअत फरमा रहे हैं, लेकिन मैं उसूली तौर पर आपके सामने अहले हदीस की दावत रखना चाहता हूँ, कुरान के हवाले से और सुन्नत के हवाले से। मैं तवक्को करता हूँ कि आप तवज्जो फरमाएंगे। हज़रात गिरामी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम को वसीयत फरमाई है, और वो वसीयत सूरत शूरा के अंदर अल्लाह ने बयान फरमाई है, शरा लकुम मिनद्दीनि मा वस्सा बिही नूहा वल्लज़ी ओहैना इलैका वमा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा अन अक़ीमुद्दीन वला ततफर्रक़ू फ़ीह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हारे लिए दीन मुकर्रर किया है, शरा लकुम मिनद्दीन मा वस्सा बिही नूहा, जिसकी हजरत नूह अलैहिस्सलाम को तलकीन फरमाई थी, वमा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा, और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम को भी इसी की तलकीन फरमाई थी, अन अक़ीमुद्दीन वला ततफर्रक़ू फ़ीह, कि इस दीन को कायम करना, कायम रखना और इसमें तफरका ना करना, इसमें तफरीक ना करना, वला ततफर्रक़ू फ़ीह। ये सारे नबियों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वसीयत फरमाई, जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये इरशाद वाज़ेह है, और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसी सियाक के अंदर, हाफिज़ साहब तशरीफ़ फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे नबी को क्या कहा, फलिज़ालिका फदउ फस्तकिम कमा उमिरता वला तत्तबि अहवाहुम, ऐ मेरे पैगम्बर फलिज़ालिका फदउ, आपने भी इसी चीज़ की दावत देनी है कि लोगों दीन को कायम करो, वला ततफर्रक़ू फ़ीह, और इस दीन के अंदर तफरीक ना करो, यानी दीन का कुछ हिस्सा मान लो और कुछ हिस्सा ना मानो। आज अफजल शेख साहब, अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी में बरकत फरमाए, वो बहुत अलमनाक तरीके से जिक्र कर रहे थे कि आलम कुफर किस तरह मुसलमानों के साथ इम्तियाजी सलूक करता है और मुसलमानों के मसाइल को किस तरह नज़रअंदाज करता है। सिर्फ नज़रअंदाज ही नहीं करता, बल्कि मुसलमानों के खून रेजी के लिए और उनको उनकी सरजमीन से बेदखल करने के लिए और उनको दर बदर करने के लिए साजिशें करके और मुख्तलिफ तदबीरें करके किस तरह मुसलमानों को उनके घरों से बेघर किया जाता है और उनकी खून रेजी की जाती है। कोई आज एक जगह नहीं, ये जगह जगह मक्तल सजे हुए हैं और लाशें तड़प रहे हैं और खून बह रहा है, ये सारा कुछ हो रहा है। ये जो कुछ हो रहा है उम्मत मुस्लिमा के साथ, इसकी वजह एक है और वो वजह समझने की ज़रूरत है, और उस वजह को समझकर फिर हमें उसका तदारुक और उसकी तलाफी करने की ज़रूरत है। वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या कहा, फलिज़ारी का फद्रु वस्तकिन कमा उमिरत वला तत्तबी हवाहुम वकुल आमंतु बिमा अंज़लल्लाहु मिन किताब वउमिरतु लियअदिल बैनकुम अल्लाहु रब्बुना वरब्बुकुम लना आमालुना वलकुम आमालुकुम ला हुज्जत बैनना वबैनकुम अल्लाहु यजमा बैनना वइलैहिल मसीर। ये आयत सूरत शूरा की बताती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इसी बात का हुक्म दिया है, अकीमुद्दीन वला ततफर्रक़ू फ़ीह फलिज़ालिका फ़द्लु, इसी की आप दावत दें, क्या कि दीन को कायम करो, वला ततफर्रक़ू फ़ीह, और इस दीन के अंदर तफरीक ना करें। तफरीक करने के दो माने होते हैं, एक माना तो ये है कि दीन का कुछ हिस्सा मान लिया जाए और कुछ हिस्सा छोड़ दिया जाए, दीन को किसी हिस्से को कबूल कर लिया जाए, उसे सीने से लगाया हुआ है, उसे अपनाए हुए हैं और कोई हिस्सा दीन का छोड़ दिया है, एक ये तफरीक है। वला ततफर्रक़ू फ़ीह, दीन के अंदर मुतफर्रिक ना हो, यानी कुछ को लेना और कुछ को छोड़ना, और दूसरा इसका ये माना है कि दीन की बुनियाद पर तुम्हारे अंदर तफरका नहीं होना चाहिए, तुम्हारे अंदर ग्रोह बंदियाँ और तुम्हारे अंदर इस तरह तहज्जुब नहीं होना चाहिए, इस तरह टोलियाँ नहीं होनी चाहिए, इस तरह तफरके और इस तरह ग्रोह और जमातें नहीं होनी चाहिए, बल्कि सबको एक मिल्लत और एक उम्मत बनना चाहिए। अल्लाह ने तो आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक आने वाले सारे नबियों को ये कहा कि इन्ना हादी उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदा, तुम सारे के सारे पैगंबर एक उम्मत हो, एक जमात हो, हालांकि उनकी शरीयतें मुख्तलिफ थी, लिकुल्लिन जालना मिनकुम शिरातन व मिनहाजा, लेकिन उनका दीन एक था, वो एक अल्लाह की इबादत करने वाले थे और एक अल्लाह की इताअत करने वाले थे, और वो एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के उतारे हुए दीन के पैरोकार थे, इसलिए वो सारे के सारे एक उम्मत थे,
इन हादी उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदा, एक मकाम पे फरमाया वा अना रब्बुकुम फाबुदून, मैं तुम्हारा रब हूँ मेरी इबादत करो, और सूरतुल मोमिनून में फरमाया वा अना रब्बुकुम फत्तकून, और इबादत और तकवा ये दोनों एक ही माना रखते हैं, ये दोनों एक ही मफहूम रखते हैं। तकवा का माना इबादत होता है और इबादत का माना तकवा होता है, बात दूसरी तरफ चली जाएगी, इसलिए मैं इसको छोड़ता हूँ। तो सारे नबियों को एक उम्मत बताया, और एक दीन को मानने वाले एक उम्मत ना बने और वो गुरो बंदियाँ हों उनके अंदर दीन की बुनियाद के ऊपर, ये किस तरह रवा हो सकता है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेसत का जिक्र फरमाया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि वह अल्लाह फ़बैन कुलूबिकुम वलौ अन्फ़क़्तमा फ़िल अर्ज़ि जमीअन मा अल्लफ़्तबैना कुलूबिहिम, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये जो आपस में अरब लड़ते थे, झगड़ते थे, दुश्मनियाँ थी, अदावतें थी, और दुश्मनियों और अदावतों के सिलसिले इनके साल आ साल तक चलते थे और जंगें होती थी, इन सब को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपकी ज़ाते गिरामी के साथ जमा कर दिया। अल्लाह फ़बैना कुलूबिहिम अल्लाह ताला ने सहाबा को इकट्ठा कर दिया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी के ऊपर, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेसत के साथ उनको एक जमात बना दिया, एक उम्मत बना दिया, मुहाजरीन और अंसार और जितने मुसलमान थे सारे एक उम्मत थे। आज उस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के अंदर कितने गिरोह हैं, कितनी जमातें हैं और कितने फिरके हैं, हर कोई अपनी तरफ बुलाता है और वो कहता है कि मैं हूँ उस तरीके के ऊपर जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था। लेकिन अहले हदीस वो जमात है, अहले हदीस वो ताइफा मंसूरा है, जिसके बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ला तज़ालु ताइफतुन मिन उम्मती क़ाइमीन अलल हक़ ला यज़ुर्रुहुम मन ख़ज़लहुम वला मन ख़ालफ़हुम हत्ता याती अमरुल्लाह, एक जमात ला तज़ालु ताइफतुन मिन उम्मती, मेरी उम्मत का एक गिरोह कायम रहेगा, अलल हक़ मंसूरीन ज़ाहिरीन, हक के ऊपर हर हक के ऊपर कायम रहेंगे, अल्लाह उनकी मदद करेगा और वो जाहिर नजर आएंगे, लोगों को दिखाई देंगे, ला यज़ुर्रुहुम मन ख़ज़लहुम वला मन ख़ालफ़हुम, उनको बेयारो मददगार करने वाला और उनकी मुखालफत करने वाला उनका कुछ बिगाड़ नहीं सकेगा, यहाँ तक कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फैसला आ जाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस दुनिया की बिसात लपेटने का फैसला फरमा दे, उस वक़्त तक ये जमात कायम रहेगी। और इमाम अली बिन मदीनी, इमाम अहमद इब्न हम्बल और इमाम इसहाक बिन राहवे वो कहते हैं कि अगर ये जमात अहलुल हदीस की जमात नहीं है तो कौन सी जमात है, ये अहलुल हदीस की जमात है, ये अइम्मा हदीस कह रहे हैं, अली बिन मदीनी कह रहे हैं, अहमद इब्न हम्बल कह रहे हैं, और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह भी इसी हदीस को नकल करते हुए जब सही बुखारी में जिक्र करते हैं तो कहते हैं कि वह हम अहलुल इल्म वल फिक्र, और ये जमात अहले इल्म और दीन की समझ रखने वालों की जमात होती है, ये वो जमात है जो हक के ऊपर कायम रहेगी। तो इसका माना ये हुआ कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत के अंदर एक जमात के बारे में खबर दी है कि वो हक के ऊपर कायम रहेगी, और वो हक को लोगों के सामने पेश करेगी, हक के ऊपर चलेगी, हक की हिफाजत भी करेगी, हक का इबलाग भी करेगी, और हक की अलम बरदार भी रहेगी, अलम बरदार भी होगी, उसकी इशात भी करेगी और उसका इबलाग भी करेगी और उस पर अमल करके भी दिखाएगी। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी जमात के साथ रहने का हुक्म भी दिया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी जमात के साथ हुक्म दिया है रहने का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इय्याकुम वल फुरका वालैकुम बिल जमा, लोगो तफर्रुक और इख्तिलाफ से बचो, तफर्रुक और इख्तिलाफ से बचो, वालैकुम बिल जमा और इज्तिमाईयत और इकट्ठे रहने को लाजिम पकड़ो। फरमाया अल जमात रहमतुन, इकट्ठे होना, जमात के साथ रहना, इसमें अल्लाह की रहमत का नुजूल होता है, वल फुरकतु अज़ाबुन, और अलग अलग होने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आजमाइश और अजाब, और इंसान फितनों के अंदर मुब्तला हो जाता है। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया मनिल जमात या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल जमात कौन सी जमात आप जिसके बारे में कह रहे हैं, अलैकुम बिल जमा, किस जमात को लाजिम पकड़ना।
तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मान अलैहि व असहाबी अल्यौम, उस जमात को लाजम पकड़ना जो उस तरीके पर हो जिस तरीके पे आज मैं और मेरे सहाबा है, आज मैं और मेरे सहाबा जिस तरीके पर हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरीके पर थे? अल्लाह के रसूल का तरीका था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की वही की पैरवी करते थे। कुरान अल्लाह की वही है और हदीस भी अल्लाह की वही है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया वअनज़लल्लाहु अलैकल किताब वल हिक्मा वअल्लमका मा लम तकुन तअलम, अल्लाह ने आप पर किताब व हिकमत यानी कुरान और सुन्नत नाजिल फरमाए हैं। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया उतलू मा उहिय इलैका मिनल किताब, जो किताब अल्लाह ने आप पर नाजिल की है इसकी पैरवी कीजिए, इसकी तिलावत भी कीजिए, इसका इत्तबा भी कीजिए। और वत्तबे मा युहा इलैका मिन रब्बिक, जो अल्लाह की तरफ से आप पर वही किया जाता है आप उसी की पैरवी कीजिए। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐलान करवाया कि नत्तबी इल्ला मा युहा इलैया, मैं तो सिर्फ उसी वही की पैरवी करता हूँ जो अल्लाह ने मेरी तरफ नाजिल की है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल दीन के बारे में वो भी वमा यंतिक अनिल हवा, या तो वो कुरान था या वो अल्लाह की वही थी जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने पैगंबर की जुबान पर नाजिल फरमाई। अपनी मर्जी और अपनी मंशा से दीन के अंदर अल्लाह के रसूल कोई बात नहीं करते थे। वमा यंतिक अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयू युहा, आपका फरमान या कुरान था या अल्लाह की वही थी, वो वही मतलूब है और वो मुताबत बितिलावा है, और ये वही गैर मतलूब है, लेकिन ये वाजिबुत तामील उसी तरह है जिस तरह कुरान वाजिबुत तामील, वाजिबुल अमल है, वाजिबुल इत्तिबा है, कुरान मजीद भी और हदीस नबवी भी। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही के पैरोकार थे, और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा क्या थे? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा वो अल्लाह के रसूल के पैरोकार थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो फरमाते सुना, जो सुना फौरन कबूल कर लिया, जो करते देखा फौरन अपना लिया, ये उनका तरीका था। और जो आज इस तरीके के ऊपर जमात है, जो आज इस तरीके के ऊपर जमात है, ये वो जमात है जिस जमात के साथ जुड़ने की अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन फरमाई अलैकुम बिल जमा, इस जमात को लाजिम पकड़ना, इस जमात के साथ जुड़े रहना। तो आज मेरे भाइयों, हम अहले हदीसों को बिलखसूस हमारी नस्बत इस जमात के साथ है, सहाबा की जमात जिसके इमाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और जिसके अफराद तमाम अहले बैत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसके अफराद थे, और तमाम असहाबे रसूल रिज़वानुल्लाह अलैहि मजमईन अस्साबिकून अलअव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीना तबऊहुम बिहसान रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी रज़ा का सर्टिफिकेट दिया है और उनके साथ जन्नत का वादा किया है, वो सारे इसी वही के पैरोकार थे। तो आज जिस तरह सहाबा कुरान और हदीस के पैरोकार थे, इसी तरह कुरान और हदीस की पैरोकार बनने की दावत है, अहले हदीस की दावत, ये दावत है अहले हदीस की। और आज इस सियासत के दौर में और आज इस आलमगीर सफाकियत, आलमगीर वाहशियत और आलमगीर जुल्म जबर जुल्म ज्यादती के दौर के अंदर मुसलमानों के लिए कुरान की दावत क्या है? कुरान की दावत यह है कि ला तत्तखिज़ुल यहूद वन नसारा औलिया बाज़ुहुम औलिया बाज़, वो एक दूसरे के दोस्त हैं, हिंदू क्या, यहूदी क्या, ईसाई क्या, मजूसी क्या, और दुनिया के सारे मुल्हिद और दुनिया के सारे काफिर क्या, अल कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा, सारा कुफर एक मिल्लत है, इनको दोस्त ना बनाओ, ये तुम्हारे साथ दोस्ती नहीं करेंगे। ला यालूनकुम खबाला, ये तुम्हें नुकसान पहुंचाने में कभी कुताही नहीं करेंगे, हमेशा तुम्हारा नुकसान करेंगे। वद्दू मा अनितुम, तुम्हें मुसीबतों में डालना चाहते हैं। कद बदतिल बगज़ाउ मिन अफवाहिहिम वमा तुख्फी सुदूरुहुम अकबर, इनके मुंह से जो तुम्हारे खिलाफ बुग्ज़ व अदावत के बयानात निकलते हैं वो तो तुम्हारे सामने हैं, लेकिन इनके दिलों में जो तुम्हारे खिलाफ बुग्ज़ व अदावत का जहन्नम जल रहा है, आग भड़क रही है, वो इससे बहुत ज्यादा है जिसका ये इजहार करते हैं, और जब इन्हें मौका मिलता है तुम्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। हाँ तुम उलाई तो हिब्बूनहुम वला युहिब्बूनकुम, तुम दोस्ती के हाथ बढ़ाते हो उनकी तरफ और वो तुम्हारे साथ दुश्मनी करते हैं। अल्लाह अकबर। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि इनके साथ दोस्ती ना करो बल्कि इनको दुश्मन जानो, इनको दुश्मन जानो, ये तुम्हारे दुश्मन हैं। लेकिन आज ये हुक्म हमारे हुक्मरानों ने और हमारे दानिशवरों ने
और हमारे सियासतदानों ने कुरान का ये हुक्म भुला दिया, इसको नज़रअंदाज कर दिया। अब वो दोस्तियाँ करते हैं, मुआहदे करते हैं और पैक्ट करते हैं, और इनके साथ वो इत्तेफाक करके उन पर दस्तखत करते हैं कि हम इनकी पाबंदी करेंगे। लेकिन ये लोग जब इनको मौका मिलता है तो किसी अहद की, किसी मुआहदे की, किसी कानून की, किसी जाब्ते की कोई परवाह नहीं करते। अल्लाह ने कुरान में फरमाया है, ला यरकुबून फीकुम इल्लम वला जिम्मा, ये ना तुम्हारे बारे में किसी दोस्ती, किसी रिश्ते, किसी इंसानियत के हक का कोई ख्याल करते हैं, और ना किसी हलफ, ना किसी मुआहदे, और ना किसी दस्तूर और किसी कानून का लिहाज करते हैं। ला यरकुबून फीकुम इल्लम वला जिम्मा युर्ज़ूनकुम बिअफवाहिहिम मुताबा कुलूबुहुम, सिर्फ मुंह की बातों से तुम्हें राजी करते हैं लेकिन इनके दिल तुम्हारी दुश्मनी से भरे हुए हैं। ये बात कुरान मजीद की बात है, ये आज हमारे हुक्मरानों को समझ में नहीं आती। अल्लाह इनको समझा दे और ये इनकी आंखें खुल जाए कि ये जिनसे हम भीख मांगने जाते हैं अमन और सलामती की, ये हमें अमन और सलामती देने वाले नहीं हैं। अमन और सलामती अगर मिलेगी तो इस्लाम के अंदर मिलेगी, अमन मिलेगा तो ईमान के अंदर मिलेगा, सलामती मिलेगी तो इस्लाम के अंदर मिलेगी। अल इस्लाम, ये सलामती का नाम है। अल्लाह यदू इला दार सलाम, अल्लाह रब्बुल इज्जत दारुसलाम की तरफ दावत देते हैं। दारुसलाम एक तो वो है जहाँ जन्नत है और वहाँ कोई दुख आजार नहीं होगा, और दूसरा दारुल इस्लाम, ये दारुसलाम होता है जहाँ अदल होता है, जहाँ इंसाफ होता है, जहाँ अल्लाह की रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं। और बरकतों और रहमतों के नुजूल का रास्ता अल्लाह ने कुरान मजीद में जो बताया है वो यही है कि लोगों ईमान लाओ, लोगों ईमान लाओ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही वल किताबिल्लज़ी नज़ला अला रसूलिही वल किताबिल्लज़ी अंज़ला मिन क़ब्लु, ऐ ईमान के दावे करने वालों, सही मानों में हकीकी ईमान लेके आओ अल्लाह पर और अल्लाह के रसूल पर। ईमान का माना क्या होता है? अल्लाह की बात पर यकीन करना, उसकी तस्दीक करना, उसको मानना और उसको मानकर फिर उसके मुताबिक अमल करना। आमन्ना बिल्लाह, हम अल्लाह पर ईमान रखते हैं, वनहु लहु मुस्लिमून, और हम उसके फरमा बरदार हैं। अगर उसको मानते हैं तो उसकी भी मानो, और उसको मान के उसकी ना मानना ये कोई ईमान नहीं है, ये मोमिनों का वतीरा नहीं है, ये अहले ईमान का रास्ता नहीं है। जो मोमिन होते हैं वो तो कहते हैं आमन्तु बिल्लाह, मैं अल्लाह पर ईमान ले आया, वो असलमतु लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत का मुती और फरमा बरदार बन गया। तो इस्लाम अल्लाह की फरमा बरदारी का नाम है, और ईमान जो है ये इस चीज़ का नाम है कि इंसान अमन के अंदर आ जाता है, लोगों के लिए भी अमन का पैगाम पर होता है। अल मोमिनु मन अमिनहु अन्नास वला तिमाईहिम व अमवालिहिम, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मोमिन वो होता है जिससे किसी की जान को, किसी के माल को, किसी की इज्जत को कोई खतरा नहीं होता, मोमिन वो होता है। और मुसलमान वो होता है जो सलामती का पैगंबर होता है, जो लोगों के लिए सलामती का पैगंबर होता है, सलामती का पैगाम लेके जाता है, अस्सलामु अलैकुम, तुम्हारे ऊपर सलामती हो मेरी तरफ से। और मोमिनों के लिए अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुसलमान वो होता है जो मुसलमान उसके हाथ और उसकी ज़ुबान से महफूज रहते हैं, और वो अपने दुश्मनों के साथ भी अदल करता है, दोस्तों के साथ भी अदल करता है। अगर उसका कोई दुश्मन हो वहाँ भी बेइंसाफी और जुल्म की इजाज़त नहीं है मुसलमान को, और अगर कोई उसका अपना हो तो वहाँ भी बेइंसाफी की इजाज़त नहीं है कि जानबदारी करके उसकी रू रियायत करते हुए उसको बचा ले और किसी की रियायत करते हुए किसी के ऊपर जुल्म कर दे। कुरान इसकी इजाज़त नहीं देता, अल्लाह रब्बुल इज्जत का वाज़ेह कानून है। लाजरी मन्नतुम शनानु कौमिन अनसद्दुकुम अन मस्जिदिल हरामी अनतादु व ताबनु, इन्होंने तुम्हें रोका है तुम इनके साथ ज्यादती ना करो, दुश्मन के साथ भी इंसाफ करो और अपनों के साथ भी इंसाफ करो, ये कुरान की तालीम है। लेकिन इनके पैमाने और हैं, ये काफिर हैं, ये कभी भी तुम्हारे साथ अदल और एहसान वाला मामला नहीं करेंगे। अदल और एहसान वाला मामला अगर करेगा तो वो अहले ईमान करेंगे, अहले इस्लाम करेंगे। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें ये कुरान मजीद में तालीम दी है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ा तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला वअन्तुम मुस्लिमून, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो जिस तरह उससे डरने का हक है, और तुम्हें मौत आए तो फरमा बरदारी की हालत में मौत आए, कब पता है किसी को किसी मौत आ जाएगी, इसलिए इंसान को हमेशा अल्लाह की फरमा बरदारी के अंदर रहना चाहिए। अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला ने इस आयत का मफहूम बयान करते हैं, अल्लाह का तकवा, जैसे उसका तकवा अख्तियार करना चाहिए, उसका माना ये है, अय्युता फला योसा,
अल्लाह की फरमा बरदारी की जाए और उसकी नाफरमानी ना की जाए, जो हुक्म है उसे पूरा किया जाए, जिससे मना कर दिया उसे बाज रहा जाए, और ऐं युश्कारा वाला युक्फर, और अल्लाह का शुक्र किया जाए उसकी नाशुक्री ना की जाए, वहीं युश्कारा वाला युनसा, और अल्लाह को याद रखा जाए और कभी उसे फरामोश ना किया जाए। ये अल्लाह का तकवा है। ईमान और तकवा, अगर ये दो चीजें मुसलमान अख्तियार कर लें तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का वादा है कुरान में। क्या वादा है? अल्लाह फरमाता है वकान हक्कन अलैना नसरुल मोमिनीन, अहले ईमान की मदद करना हमारे जिम्मे लाजिम है। आज अगर मदद नहीं हो रही तो इस वजह से कि हमने दीन में तफरीक की हुई, सियासत से दीन को निकाल दिया हमने। हमारी सियासत की बुनियाद दीन नहीं है, हमारी अदालतों की बुनियाद दीन नहीं है, हमारी मईशत की बुनियाद दीन नहीं है, और हमारी सकाफत की बुनियाद दीन नहीं है, हमारी मुआशरत की बुनियाद दीन नहीं है, यहाँ से निकाल दिया हमने। सिर्फ बहुत थोड़े लोगों ने नमाज रोजे के लिए दीन को रखा हुआ है, अक्सरियत ने नमाज रोजा भी छोड़ दिया, ज़कात भी छोड़ दी, सूद को हलाल कर लिया, सूदी कारोबार कर लिए, झूठ हमारी तजारत बन गई, झूठ हमारी सियासत बन गई, मुनाफ़त हमारी चालाकी और हमारी होशियारी बन गई, ईमान से निकल गए मुनाफ़त अख्तियार करके। अमली निफाक, अल्लाह अकबर, इज़ा हद्दसा कज़बा, बात करता है तो झूठ बोलता है, वादा करता है तो वादा खिलाफी करता है, जब किसी से साथ झगड़ा हो जाता है तो हर गलत काम करने के लिए तैयार हो जाता है। इज़ा खासम फजरा, और जब उस अमानत उसके सुपुर्द की जाती है तो उसमें खयानत करता है। ये अमली मुनाफिक है, ये अमली निफाक तो हर तरफ फैला हुआ है, पूरा मुआशरा इस मुनाफिकत से भरा हुआ है, बल्कि एतकादी निफाक, ज़ालिका बिअन्नहुम करिहू मा अन्ज़लल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दीन इनको पसंद नहीं है। कहाँ हमारी औरतों को पसंद है दीन की पाबंदियाँ, कहें हमारा दानिशवरों को पसंद है दीन की पाबंदियाँ, कहें हमारा कहाँ हमारे इन तालीम याफ्ता को पसंद है दीन की पाबंदियाँ। कहते हैं दीन आज़ादी, ये दौर आज़ादी का दौर है, इंसान खुद मुख्तार है, जैसे चाहे जिंदगी गुजारे, जो चाहे करे। नहीं, दीन कहता है कि नहीं, दुनिया सिजनुल मोमिन, दुनिया मोमन के लिए कैद खाना है, अल्लाह की पाबंदी के अंदर जिंदगी गुजारनी है, उसके हुदूद के दायरे में रहना है, उसके अहकाम की पाबंदी करनी है, और उसके ममनू करदा और मुहर्रम हराम करदा चीज़ों से बच के जिंदगी गुजारनी है। हाँ, काफर के लिए जन्नत है, जैसे चाहे जिंदगी गुजारे, लेकिन उसका नतीजा फिर अबदी अबदी जहन्नम है। और आज जिसने पाबंदी के साथ जिंदगी गुजार दी, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत जन्नत में उससे पूछेगा, बता बंदे तेरी मर्जी क्या है, मैं तेरी मर्जियाँ पूरी करूँ, तेरी मर्जियाँ पूरी करूँ। और मर्जियाँ पूरी होंगी, जो चाहेगा जो मांगेगा मिलेगा, अल्लाह फरमाएंगे और मांग फिर मिलेगा, फिर अल्लाह फरमाएंगे और मांग फिर मिलेगा। जब तीन दफ़ा अल्लाह रब्बुल इज्जत मंगवा मंगवा के देंगे तो फिर कहेंगे और मांग, कहेगा या अल्लाह मेरी तो मांग खत्म हो गई, मेरे पास तो रहा कुछ नहीं। फरमाया तेरी मांग खत्म हो गई, मेरी देन खत्म नहीं, मैं और भी देने वाला हूँ। अब दुनिया में अगर इंसान ऐसी इस्लाम वाली ज़िंदगी गुजारे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको ऐसी ज़िंदगी अता फरमाएगा। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, अगर अहले ईमान, आमनू वत्तकू, अगर बस्तियों के रहने वाले ईमान वाली ज़िंदगी अख्तियार कर लें, तकवे वाली ज़िंदगी अख्तियार कर लें, लफतहना अलैहिम बरकात मिन समाई वल अर्ज, आसमान से भी बरकतों के दरवाजे खोल देंगे, ज़मीन से भी बरकतों के दरवाजे खोल देंगे, फिर IMF के सामने कशकोल लेके जाने की ज़रूरत नहीं रहेगी, फिर किसी वर्ल्ड बैंक के सामने जाके नाक रगड़ने की ज़रूरत नहीं रहेगी। वलिल्लाहि खज़ाइनु समावाति वल अर्ज, आसमान और ज़मीन के खजाने उस अल्लाह के पास हैं, और अल्लाहुल गनी वअंतुमुल फुकरा, वो गनी जब तुम्हें गनी करने पे आए तो फिर ये सारे मिलके तेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। इन तस्बिरू वतत्तकू ला यज़ुर्रुकुम कैदुहुम शैया, अगर तुम सब्र और तकवे वाली ज़िंदगी अख्तियार करोगे तो सारी दुनिया के काफर मिलके तुम्हें कुछ नहीं कर सकते, तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। आज अगर हमारा ये जवाल है, ये इन्हितात है, ये बेबसी है, और ये बेचारगी है, और ये बेकदरी है, हमारे खून की लाशें हमारी तड़पती हैं, और खून हमारा बहता है, और बच्चे हमारे यतीम होते हैं, और बेटियां और बहनें हमारी बेवा होती हैं, और किसी को तरस नहीं आता, तो इसकी वजह क्या है? अल्लाह अकबर। वो जुर्म जो अल्लाह ने यहूदियों का बयान किया था वो क्या था? अफतोमिनून बिबादिल किताबि वतकफुरून बिबाद, कुरान का, किताब का, अल्लाह की शरीयत का, अल्लाह के दीन का एक हिस्सा मानते हो और एक हिस्सा छोड़ते हो। सुन लो, जो ऐसा करेगा
فَمَا جَزَاؤُ مَنْ يَفْعَلُ ذَلِكَ مِنْكُمْ إِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, جو کچھ مانیں گے, کچھ چھوڑیں گے, کچھ لیں گے, کچھ ترک کر دیں گے, مرضی کا لے لیا, نامرضی کا چھوڑ دیا, جو ایسا کریں گے اس کا انجام یہ ہے کہ خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, دنیا کے اندر اللہ اس کو ذلیل کر دے گا. اللہ رب العزت ذلت سے نکلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نسخہ بتا دیا ہے, نسخہ بتا دیا ہے, فرمایا کیا, اذا تبایعتم بالعینا, فرمایا جب لوگوں مسلمانوں تم لوگ ہیلے بہانوں سے سود خوری شروع کر دو گے, تبایعتم بالعینا واتخذتم اذناب البقر, اور تم گائے کی دموں کو پکڑ کے کھیتی باڑی میں لگ جاؤ گے, اور تم فارمنگ میں لگ جاؤ گے, تم فارم بناؤ گے, اور تم جو ہے کھیتی باڑی کے اندر اپنے کھیت کھلیان کے اندر مشغول ہو جاؤ گے, وہ ترکتم الجہاد فی سبیل اللہ, اور وہ تمہارا جو اعزاز تھا جو یہ جو جہاد اللہ نے اپنے نبی کو لیوزہرہ والدین کلی اس لیے بھیجا تھا کہ وہ اس دین کو ساری دنیا کے دینوں پر غالب کرے, یہ دین کے غلبے کا پیغام لے کر آئے تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اس جہاد کو تم نے چھوڑ دیا, دنیا داری میں پڑ گئے, ہیلے بہانوں سے سود کھونے کھانے لگے, اب تو ہیلے بہانوں کی بجائے کھلم کھلا سود کھاتے ہیں. شرعی عدالت کے فیصلے موجود ہیں لیکن سپریم کورٹ جو ہے ان کو سٹے دے دیتا ہے اور ان کو معطل کیے ہوئے ہیں. سودی معیشت سے جان نہیں چھوٹتی, اور سود پر قرضے لے لے کے قوم اور ملک کو گروی رکھا ہوا ہے, بلکہ بیچ دیا ہے دشمنوں کے ہاتھوں میں اور وہ مسلط کر رہے ہیں. تو سود کو بہیلے بہانوں سے کھاؤ گے اور گائے کے دم پکڑ کے کھیتوں کھلیانوں میں اور فارموں میں لگ جاؤ گے, فزرع وزرع, ان کے فارم بنا کر ان کا دودھ بیچو گے اور ان کی دودھ کی پروڈکشن بیچو گے, وترکتم الجہاد فی سبیل اللہ, اور اللہ کے راستے میں جہاد چھوڑ دو گے, تو سلط اللہ علیکم ذلہ, اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر ذلت مسلط کر دے گا. آج ذلت کا شکار ہے, آج خزی فی دنیا کا شکار ہے امت مسلمہ, اس کی ضرورت ہے کہ ہم اس دین کی طرف لوٹیں, جیسا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا لا ینجوہو, یہ ذلت اور یہ خزی اور یہ انحطاط و زوال ختم ہونے والا نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے, حتی ترجعو الی دینکم, جب تک تم اپنے دین کی طرف پلٹ کے نہیں آؤ گے. اور کون سے دین کی طرف پلٹ کے آنا ہے یہ بھی سن لیں, یہ دعوت اہل حدیث کانفرنس ہے. میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنا کے بعد ختم کرتا ہوں. ابو واقد اللیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ہم بیٹھے ہوئے تھے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فتنوں کا ذکر فرما رہے تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فتنے آئیں گے, تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ فتنوں کے دور میں ہم کیا کریں, تو اللہ کے رسول زمین پہ تشریف فرما تھے, چٹائی بچھی ہوئی تھی, آپ نے چٹائی کے اوپر ایسے ہاتھ رکھا زور سے چمٹا کر, فرمایا دین کے اوپر اس طرح قائم ہو جانا جس طرح آج میں اس چٹائی کے اوپر اپنے ہاتھ کو جمائے ہوئے ہیں, دین کے اوپر جم کے رہنا, دین کے اوپر قائم رہنا. اور حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی حدیث کے اندر اس اگلے ٹکڑے کے راوی ہیں, یہ موجم تبرانی کی صحیح حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کا ذکر فرمایا اور اس فتنوں کے ذکر کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فتنے آئیں گے, تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ہم کیا کریں, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ترجعون الی امرکم الاول, ترجعون الی امرکم الاول, اہل علم بیٹھے ہوئے ہیں, تم نے اپنے پہلے طریقے کی طرف پلٹ کے آنا ہے, نئے دین, نئے فتنے, نئے فکر, نئے فلسفے نہیں, ادینکم الامرکم الاول, وہی طریقہ جو رسول اللہ لے کے آئے اور صحابہ اس پر چلتے رہے, اہل بیت اس پر چلتے رہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفاء اس پہ چلتے رہے, اور امت کے اہل خیر کے زمانے کے تابعین اور تبا تابعین اس کے اوپر چلتے رہے, اس دین کی طرف پلٹ کے جانا ہے, یہ اہل حدیث کی دعوت ہے. اللہ رب العزت ہمیں اس دعوت کو دل و جان سے قبول کرنے اور اس کا دنیا میں علم بلند کرنے اور اسی دعوت کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس برادر معظم کی محنتوں اور کوششوں میں اللہ برکت فرمائے کہ انہوں نے بہت خوبصورت انتظام کیا اور میرے جیسے طالب علم کی بھی یہ طالب علمانہ باتیں آپ کے سامنے پہنچانے کا ایک بہت خوبصورت موقع عطا فرمایا. اللہ ان کو جزائے خیر دے اور ان کی کوششیں اور کاوشیں قبول فرمائے, اور کیوں نہ ہو یہ عظیم باپ کے بیٹے ہیں اور ان کے لیے صدقہ جاریہ ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے, اور اللہ ان ہمارے سارے بزرگوں کو جنہوں نے اہل حدیث کی دعوت
पुलक के चप्पे चप्पे में, करिया करिया और बस्ती बस्ती में घूम घूम कर दिन रात एक करके अपनी जिंदगी के चैन और आराम कुर्बान करके पहुंचाई। अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके दर्जात बुलंद फरमाए और हमें इस दावत को जिंदा रखने और इसको फैलाने और इसको कायम करने और अपनी जिंदगियों में इस दावत के मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।